हाय गाइस, मैं हूँ एच दिनचर्या पीढ़ी। और आज मैं इंडियन बाइक 3D गेम में कुछ एक ही चीज़ को बताने वाला हूँ, क्योंकि बहुत रियल है और बहुत लोगों को पता ही नहीं, इसलिए हम उनसे बताने वाले हैं। और उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब पहले करो गाइस। अभी मेरे चैनल को लाइक भी कर दो, ठोक दो बड़ा यहाँ पर देख के। अभी ये कार देख लो और इसे छोड़ो। हम बनाने वाले हैं इंडियन बाइक 3D में फायर ट्रक। चलो, फायर ट्रक का चीट कोड है 606। ये लो, आ भी गया आपके आगे फायर ट्रक। ऐसे करके आप फायर ट्रक ला सकते हैं।